हेलो फ्रेंड्स, मैं टेक्निकल सोई स्वागत है आपका हमारे टेक्निकल चैनल में। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जो 5 mm की शाफ्ट होती है जो जिससे कि हम डीसी मोटर पे कनेक्ट करते हैं, वो बहुत ही महंगी आती है फ्रेंड्स। 200 से 250 रुपये तक की आती है। तो फ्रेंड्स, आज उसी शाफ्ट को हम घर पे बनाएंगे, मात्र 10 रुपये में या 5 रुपये में बना लेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है फ्रेंड्स। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो में बने रहे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये कुकर का सेफ्टी वॉल, जिससे कि कुकर फटने से बचता है फ्रेंड्स ये मैं लेके आया हूँ 10 रुपये का। आपके मार्केट के हिसाब से आपको 5 रुपये में मिल सकता है, 10 में मिल सकता है फ्रेंड्स। आज हम इसी का यूज़ करके सॉफ्ट कनेक्टर बनाएंगे फ्रेंड्स। तो ये है 775 मोटर फ्रेंड्स। ये जो वॉल है इसके अंदर इजीली फिट आ जाता है फ्रेंड्स। इसके अंदर एक कुछ है जो कि गर्म होने पर अपने आप अड़ जाता है फ्रेंड्स। इसको हमें हटाना होगा फ्रेंड्स। तो मैं इसको पहले बाहर निकाल देता हूँ फ्रेंड्स, उसके बाद मैं आपको वापस दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो हमने इसके अंदर का जो वो वाल था वो उसको निकाल दिया बाहर। अब फ्रेंड्स, ये इस मोटर में इजीली फिट आ जाएगी। इसको थोड़ी बस चोट मारनी है, आगे चली जाएगी। मैं इसे फिट कर देता हूँ इधर। तो फ्रेंड्स, हमने इसके कूट के अंदर डाल दिया है। अब ये बाहर आने का नाम नहीं ले रहा फ्रेंड्स, और कभी बाहर भी नहीं आएगा फ्रेंड्स ये। अब फ्रेंड्स, हमें ये ब्लेड लेनी है जो कि एंगल ग्राइंडर की ब्लेड होती है। इस रबर को निकालेंगे पहले फ्रेंड्स, उसके बाद इसको लगाएंगे। ये फ्रेंड्स ऐसे तो लूज है, अब ऊपर से इस रबर को लगाएंगे जिससे कि फ्रेंड्स ये टाइट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, हमारा एंगल ग्राइंडर तैयार हो चुका है मात्र 10 रुपये में। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? फ्रेंड्स, आप वीडियो देखते हो पर लाइक नहीं करते फ्रेंड्स, तो आज फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करके ही जाना। और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि फ्रेंड्स हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।